मेरा नाम अभिजीत कुमार है और मैंने सैफको में एडमिशन लिया है। आज मुझे 80 रेडी हो चुके हैं और मैं 60 पोजीशन में आर्क मार रहा हूँ। मेरा नाम अभिजीत कुमार है और मैंने 60 पोजीशन में ठीक है आर्क मार के रखा है। सर ये स्टिप में देंगे। अभी हाइट बहुत सुंदर, बहुत अच्छा है। यही हाइट बहुत अच्छा, यही हाइट है ना। ये थोड़ा चढ़ रहा है, इसको ध्यान देना, चढ़ाना नहीं है ये, ठीक है। इधर थोड़ा सा पतला फिर कर दिया है। हाइट बहुत अच्छा है, ठीक है। ये थोड़ा सा ध्यान दे स्टार्टिंग पॉइंट पे, ठीक है। ये देखो ये, हाँ, इस पर थोड़ा ध्यान दे। फिर यहाँ से ओके है, देखो बहुत अच्छा। यही हाइट चाहिए, ये सिर्फ ये ध्यान देना है, ठीक है। बहुत अच्छा रूट अभी समझ में आ गया ना। बस कल देखेंगे कि हाँ उस तरह पूरा आना है कि नहीं, पूरा उस तरह आना चाहिए। ओके, वेरी गुड।